हेलो बच्चों। अरे देखो ये क्या। अरे देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर कैसे ट्रॉली के ऊपर चढ़ गया है। ओ नो नो नो। ये देखो बच्चों, और इसके आगे तो एक गड्ढा हो रहा है। अरे वाह। ये देखो बच्चों, ट्रॉली के ऊपर चढ़ गया है ट्रैक्टर। और देखो इसके आगे तो एक गड्ढा है जो फावले ने किया है बच्चों अभी अभी। अरे वाह। और इसी के आगे देखो बच्चों, अरे ये एक और ट्रैक्टर क्यों चढ़ गया इस ट्रॉली के ऊपर। ओ नो नो नो, देखो बच्चों, और भी है यहाँ तो। और देखो सभी ट्रैक्टर कैसे बच्चों चढ़े हुए हैं इनके ऊपर। गड्ढा देखते हैं। अरे गड्ढे भी बच्चों सभी के लिए हुए हैं। ये देखो। चलो चलो ट्रैक्टर जल्दी हटो ट्रॉली के ऊपर से। बहुत बढ़िया। और आगे आ जाओ। वाह। देखो बच्चों, ट्रॉली को जोड़ देते हैं। तो देखो बच्चों, इनमें मिट्टी भरते हैं। वाह। ये देखो, बहुत बढ़िया। भरते जाएंगे धीरे धीरे। मिट्टी को भरेंगे बच्चों। एक ट्रैक्टर में तो मिट्टी भर गए। देखो बच्चों, जल्दी से मिट्टी भरेंगे। वाह, बहुत बढ़िया। जाओ ट्रैक्टर, तुम जाओ जल्दी मिट्टी लेकर के। अरे वाह बच्चों, एक ट्रैक्टर तो गया। अब आता है दूसरा वाला। चलो चलो जल्दी से ट्रैक्टर को हटाते हैं। वाह। और देखो लेकर के आएंगे आगे की तरफ। बहुत बढ़िया। चलो चलो, इसका ट्रॉली कहाँ है। अरे ये आ गया ट्रॉली। गड्ढे से तो बच्चों मिट्टी भरना होगा। पहले हम ट्रॉली को अच्छे से लगाते हैं। वाह। और इसमें मिट्टी भरेंगे। बहुत बढ़िया। और भरती जाएंगी। वाह, धीरे धीरे मिट्टी भरते जाएंगे बच्चों गड्ढे से। वाह, और भरेंगे। बहुत बढ़िया। ये देखो बच्चों, इसमें मिट्टी भर दिया। ये देखो। वाह। जाओ जाओ ट्रैक्टर, ले करके जाओ जल्दी से मिट्टी को। वाह, गया बच्चों एक और ट्रैक्टर। आप देखो यहाँ पर इस वाले ट्रैक्टर को भी पीछे हटाएंगे और ले करके आएंगे गड्ढे के आगे। अरे वाह, ट्रॉली को लेकर आएंगे। बहुत बढ़िया। और देखो बच्चों, इसमें मिट्टी भरेंगे। वाह, जल्दी जल्दी भरते जाएंगी। बहुत बढ़िया। और भरती जाएंगी बच्चों। ये देखो। वाह, बहुत बढ़िया। एक ट्रैक्टर में तो मिट्टी भर गया बच्चों। अब इसको भेज देते हैं। बहुत बढ़िया। चलो चलो जल्दी से ट्रैक्टर हट जाओ ट्रॉली के आगे से। बहुत बढ़िया। अब ट्रॉली जोड़ेंगे बच्चों इसकी। वाह, और इसमें भी मिट्टी भरेंगे। बहुत बढ़िया। भरती जाएंगे आराम से बच्चों। धीरे धीरे भरेंगे मिट्टी को। ये देखो। वाह, बहुत बढ़िया। जाओ ट्रैक्टर जल्दी से जाओ मिट्टी लेकर के। देखो बच्चों, यहाँ से तो सभी ट्रैक्टर चले गए। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में।